ये ब्लूटूथ स्पीकर को कैसे खोलते हैं। देखिए चारों तरफ से कवर है, कहीं भी स्क्रू नज़र नहीं आ रहा है। इसको आप कैसे खोलेंगे, देखिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ बहुत आसान तरीके से। आपको जो ये क्लिप नज़र आ रहा है, ये सामने की तरफ दोनों साइड में लेफ्ट और राइट, आपको ये जो कवर है आपको इस तरह से यहाँ से जो नज़र आ रहा है, यहाँ से आपको इस तरह से ये देखिए खुल गया इस तरह से। और इस तरह से भी आपको यहाँ से खोलना है। देखिए ये खुल गया। देखिए दोनों साइड से दो दो कवर खुल गए, इस साइड और इस साइड में। और आपको यहाँ पर भी कोई स्क्रू नज़र नहीं आ रहा है। ये देखिए ये जो लोहे का जाली लगा हुआ है, ये लोहे का जाली को आपके यहाँ से यहाँ देखिए इस तरफ से खोलना है और थोड़ा सा इस तरफ से खोलना है। देखिए ये खुल चुका है, इस तरह से खुल गया। और देखिए ये स्क्रू नज़र आ रहा है, 4 स्क्रू। ये 4 स्क्रू खोलेंगे तो ये खुल जाएगा। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ।